चलिए जानते हैं खांसी के संबंध में कि कितने प्रकार की खांसी होती है। तो देखिए, दो खांसी, एक सूखा खांसी और दूसरा कफ वाली खांसी, यही ज्यादातर दिखाई देता है। तो ड्राई खांसी में इसमें क्या होता है कि गले के टॉन्सिल में या जो ग्रंथि होती है उसमें हल्का सा स्वेलिंग आ जाता है, तो उसी के खराश से बार बार खांसी आने लगता है। तो इसमें दवा का बहुत ज्यादा रोल नहीं रहता है। तो इसके लिए सबसे बेहतर क्या होता है कि सूखी खांसी जब भी हो तो सिरप उरप इसमें बहुत ज़्यादा काम तो करता नहीं, ना मेडिसिन। तो इसके लिए सबसे अच्छा होता है कि आप गर्म पानी में हल्दी व सेंधा नमक ये दोनों उबाल लें, और जब हल्का कुनकुना कम हो जाए तो इससे गरारा करिए, और एक या दो टाइम पीने से भी काफ़ी राहत मिलता है। क्योंकि जैसे ही आप गरारा करेंगे तो जो स्वेलिंग होता है वह तुरंत कम हो जाता है, और जो खराश है वो शांत हो जाता है। तो ज़्यादा ज़्यादा 72 घंटे के भीतर भीतर आपको परिणाम परिणाम बेहतर मिलेगा। और कफ वाली खांसी में इसमें कफ ज़्यादा बनता है, तो इसके लिए क्या करना पड़ता है, तो आप इसे भी कर सकते हैं। गर्म पानी, हल्दी और सेंधा नमक, इसे एक टाइम या दो टाइम पीने से भी काफ़ी लाभप्रद होता है। इसके अलावा रात में गर्म दूध में थोड़ी सी हल्दी का सेवन करने से काफ़ी लाभ मिलता है। तो इसमें करें क्या कि गर्म दूध में करीब आधी चम्मच तक हल्दी ले लें, और खाना खाने से पहले या खाना खाने के बाद भी आप ले सकते हैं। तो इससे कफ वाली खांसी में काफ़ी फायदेमंद होता है। और एक उपाय, अगर खांसी लगातार बराबर बना हुआ है तो आप देसी घी में, गाय वाला देसी घी हो या साधारण भैंस वाली देसी घी हो, दोनों चलेगा, उसमें काला नमक मिलाकर खाना खाने से पहले एक चम्मच चाटने से कैसी भी खांसी हो उसमें भी लाभप्रद होता है। और ये ज़्यादातर खांसी वाली समस्या किन व्यक्तियों में होता है, तो ऐसे लोग जिनमें चंद्र नाड़ी तेज चलती है, चंद्र नाड़ी की गति बढ़ जाता है, तो ऐसे लोगों में कफ की प्रवृत्ति ज्यादा बनती है। क्योंकि इन लोगों का सूर्य नाड़ी वीक होता है, कमजोर होता है। तो ऐसे लोगों को ज्यादातर योगासन, अगर सूर्य नमस्कार सुबह के वक्त करते हैं तो धीरे धीरे उनका चंद्र नाड़ी की गति जो ज्यादा बढ़ा हुआ है वो सामान्य या संतुलन में आने लगता है। तो कोशिश करना चाहिए कि ऐसे लोग योगासन में सूर्य नमस्कार जरूर करें, इससे उन्हें काफी फायदा मिलेगा। क्योंकि इससे नर्वस सिस्टम मजबूत होता है। और कोशिश करिए कि एक उपाय जो कि बहुत ही कारगर है उसे जरूर करें।
जिनमें एलर्जी ज़्यादा हो रही है और मान लीजिए कि हल्का-सा गरम ठंडा हो रहा है, तुरंत उनको कफ प्रवृत्ति बन रही है या सूखी खाँसी या कफ वाली खाँसी तुरंत बन जा रहा है। तो ऐसे लोगों को शाम के वक़्त गर्म दूध में करीब 15 से 20 दाने चिरौंजी तो इसे 10 से 15 दाना इस चिरौंजी को खा के अगर गर्म दूध पिएँगे, अगर इसे कुछ दिन कर लिया जाए, मानकर चलिए कि 1 आध महीने तक, तो कफ वाली खाँसी या सूखी खाँसी या जो बलगम बार-बार बन रहा है, तो इसमें ये उपाय काफ़ी कारगर होता है। तो इसे ज़रूर करें। यदि इसके बाद भी आपको फ़ायदा नहीं मिल रहा है, तो अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क करें, खुद से कोई दवा ना लें।